Hey everyone, this is me Annabelle once again in Kalam. Well, यहाँ का आने का एक्सपीरियंस बहुत अच्छा था. That was not bad of course. Like पहाड़ बहुत प्यारे, मेरे पीछे देखो. The entry sun जिसको मैंने निकलते हुए देखा उसको टाइमलेस बनाया. I'm gonna show you. Okay. बस कुछ चीज़ें यहाँ कलाम में like अच्छी नहीं है. वो ये है कि like थोड़ी सी रिस्ट्रिक्शंस हैं. खैर वो अपनी साइड पे ठीक है, वो लोग गलत नहीं है. उनके अपने रूल्स एंड रेगुलेशंस उनको फॉलो ना करो तो पहुँच दे गेट एंग्री. तो ऑफ कोर्स किसी भी शहर में जाओगे तो वो लोग चाहेंगे कि आप उनके रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो करो. अगर आप नहीं करोगे तो यूर बैड. दैट थिंग हैपन विद मी. I was alone, I was getting bored, so I wanted to go out, but I couldn't because they stopped me and they said, no, you can't go. At first I got very angry, but after that I was fine. मैंने सोचा नहीं, रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो करने चाहिए. वो अपनी साइड पर ठीक है, मैं अपनी जगह पर ठीक हूँ. तो मैं